गुड मॉर्निंग डियर किड्स। अस्सलाम वालेकुम। ठीक हो? घर में सब ठीक हैं? हम अपनी इंग्लिश क्लास पढ़ें। आज मैं आपको पिछला पढ़ाऊंगी क्योंकि आप बहुत जल्दी भूल जाते हो। आज मैं आपको अल्फ़ाबेट पढ़ाऊंगी, ओके? या जिनको हम लेटर्स बोलते हैं। ये है कैपिटल लेटर्स A to Z। ये है स्मॉल लेटर्स A to Z, ओके? अब मैं थोड़ा सा पढ़ूंगी, आज हम पिछला ही पढ़ेंगे। A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U and V W X Y and Z। ये था कैपिटल। अब स्मॉल A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U and V W X Y and Z या and Z। कल आपने बच्चों क्या पढ़ा था? ए साउंड वर्ड्स। क्या पढ़ा था? ए साउंड वर्ड्स। आज हम फिर से थोड़ा सा ए साउंड वर्ड पढ़ेंगे। यह आपकी बुक का पेज नंबर 32 है। क्या है? पेज नंबर 32। पहले ऊपर लिखा है इस पे CAT कैट, BAT एंड BAT बैट। ये है ए साउंड वर्ड। देखो ये बच्चों, देखो ये है ए के साथ इन्होंने मिला है AD एड, AB एब, AT एट, AB एब, AN एन, AG एग, AM एम। ये इन्होंने बनाया है ए के साथ, इनको जोड़ा है, ठीक है? अब हम थोड़ा सा ये जो नीचे है ये पढ़ेंगे। देखो AB एब से क्या बनता है? AB एब CAB कैब, LAB लैब, TAB टैब। AD एड, DAD डैड, LAD लैड, PAD पैड, AM एम, DAM डैम, JAM जैम और AM रैम। फिर से पढ़ेंगे। AB से क्या क्या बनता है? AD से क्या क्या बनता है? AM से क्या क्या बनता है? अब अपनी बुक को देख के पढ़ोगे, ओके? AB एब, CAB कैब, LAB लैब, TAB टैब। AD एड, DAD डैड, LAD लैड, PAD पैड। AM एम, DAM डैम, JAM जैम और AM रैम। CAB कैब, LAB लैब, TAB टैब, AB एब, AD एड, DAD डैड, LAD लैड, PAD पैड, AM एम, DAM डैम, डैम, JAM जैम, जैम और AM रैम। बच्चों ये आप लिखो। आज आप सिर्फ ये याद करोगे ए साउंड वर्ड्स की ये 3 लाइन, और आप ये जो है ये लिखोगे पेज। हैव अ गुड डे।